हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन टू माय चैनल न्यू क्रिएटिव एक्टिविटी। आज की पावरपॉइंट 2016 के ट्यूटोरियल में आप सीखने वाले हैं ट्रांजिशंस के बारे में। इसमें आप सीखेंगे अप्लाई ट्रांजिशंस, ट्रांजिशन स्लाइड में किस तरह अप्लाई किया जाता है, सेट टाइम इन ट्रांजिशंस, ट्रांजिशंस में टाइम को किस तरह सेट करते हैं, अप्लाई साउंड इन ट्रांजिशंस, ट्रांजिशन में साउंड किस तरह अप्लाई करते हैं, चेंज इफेक्ट, ट्रांजिशन में कई इफेक्ट होते हैं, उसे किस तरह अप्लाई किया जाता है, रिमूव और स्टॉप ट्रांजिशंस, अगर ट्रांजिशंस हमें नहीं रखनी है तो उसे आप किस तरह रिमूव या स्टॉप कर सकते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी कुछ स्लाइड्स क्रिएटेड है और इसमें नंबर भी हैं, यानी कि हर स्लाइड में नंबर है, सीरियल नंबर। अब हम सीखेंगे कि स्लाइड में ट्रांजिशन किस तरह अप्लाई किया जाता है। ट्रांजिशन अप्लाई करने के लिए मेनू बार से ट्रांजिशंस के टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ट्रांजिशन टू दिस स्लाइड के सेक्शन में देखेंगे ये सभी ट्रांजिशंस हैं। ठीक है, जितने दिख रहे हैं सभी ट्रांजिशंस है। हमें और भी ट्रांजिशंस करने हैं तो उसके लिए इस ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे और भी अलग अलग तरह के ट्रांजिशंस दिख जाएंगे और सभी में आपको प्रीव्यू भी दिखेगा कि कौन सा ट्रांजिशन किस तरह का दिखेगा। जैसे ये ड्रैप देख सकते हैं, अगर ड्रैप पे मैं क्लिक करती हूँ तो हमारा ट्रांजिशन कुछ इस तरह का दिखता है। अगर हम कर्टन पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारा ट्रांजिशन कुछ इस तरह का दिखता है। तो इस तरह हम ट्रांजिशन अप्लाई करते हैं। चलिए पहले ट्रांजिशन अप्लाई करते हैं। एक में हम ट्रांजिशन लेते हैं एयरप्लेन, ये हमने लिया, ये ट्रांजिशन है फर्स्ट वाली स्लाइड की। अब इसमें भी इफेक्ट्स होते हैं, यानी कि इसे आप राइट तरफ से भी कर सकते हैं और लेफ्ट तरफ से भी कर सकते हैं। जैसे इफेक्ट के लिए इसी टैब में इफेक्ट ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे राइट है और लेफ्ट है। चलिए लेफ्ट पे क्लिक करते हैं। देखिए ये लेफ्ट की तरफ चला गया। तो इस तरह इसके इफेक्ट को आप चेंज कर सकते हैं। मानिए एक में हमने ये ट्रांजिशन अप्लाई किया, अब सेकंड वाली स्लाइड में हम कुछ अलग ट्रांजिशन अप्लाई करते हैं। यहां से हमने सेलेक्ट किया। अब यहां से एक ट्रैप को ले रही हूं। ये देखिए ये एक ट्रांजिशन है। ट्रांजिशन पावर पॉइंट की एक बहुत ही खास फीचर होती है। इसके जरिए आप अपने स्लाइड के प्रेजेंटेशन को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। अब मानिए कि इस ट्रांजिशन को हमें नहीं रखना है, तो इसे नहीं रखने के लिए वंस अगेन हम इसी ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी हमें पसंद हो अपने मुताबिक हम उस ट्रांजिशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। एक ट्रांजिशन अभी हम सिलेक्ट कर रहे हैं। ये देखिए इसमें इफेक्ट के भी ऑप्शंस हैं, राइट और लेफ्ट। अभी लेफ्ट से हुआ था, अभी राइट से हो जाएगा। देखिए ये है, इस तरह आप ट्रांजिशन कर सकते हैं। अगर आप इसी प्रीव्यू देखना चाहते हैं, वंस अगेन मानिए कि अभी हमने क्लिक किया था, ये चला गया, फिर से हमें देखना है तो देखिए यहाँ पे प्रीव्यू का सेक्शन और इस पे प्रीव्यू का एक ऑप्शन भी है। इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से ये आ जाएगा। जितनी बार आप इस पे क्लिक करेंगे उतनी बार आपको आपकी ट्रांजिशन दिख जाएगी कि वो किस तरह की दिख रही है। इस तरह आप स्लाइड में ट्रांजिशन अप्लाई कर सकते हैं और स्लाइड में ट्रांजिशन अप्लाई करने के साथ ही साथ उसके इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं। कई ट्रांजिशंस ऐसे हैं जिसमें 4 तरह के इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि राइट, लेफ्ट, टॉप और बॉटम। तो आप अपने मुताबिक उसमें इफेक्ट सेट कर सकते हैं। अब सीखेंगे स्लाइड के ट्रांजिशन में साउंड किस तरह अप्लाई किया जाता है। साउंड अप्लाई करने के लिए ट्रांजिशन टैब में ही टाइमिंग के सेक्शन में देखेंगे ये साउंड का ऑप्शन है। यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे अलग अलग तरह के साउंड्स हैं, आपको जो भी पसंद हो आप उसे सेलेक्ट करके अपनी स्लाइड में अप्लाई कर सकते हैं। मानिए फर्स्ट वाले को अगर हम सेलेक्ट कर रहे हैं, इसे सेलेक्ट करने के बाद ये हमारी स्लाइड में अप्लाई हो जाएगी और
अगर आपको अपने स्लाइड में साउंड को देखना है कि हमने जो अभी साउंड इसमें सेलेक्ट किया है वो क्या म्यूजिक है उसमें, तो इसके लिए आप प्रीव्यू बटन पे क्लिक करेंगे। ये देखिए प्रीव्यू के सेक्शन में ये प्रीव्यू का बटन है, इस पे क्लिक करेंगे तो हमें इसकी साउंड मिल जाएगी। ठीक है, जब हमारा स्लाइड शो प्रेजेंटेशन होगा तो कुछ इस तरह से प्रीव्यू दिखेगा। अब अगर इसकी साउंड को चेंज करना है तो आप वंस अगेन उसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ से साउंड को चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए हम इसे कैमरा कर देते हैं, रिव्यू करेंगे। जैसे कैमरा में क्लिक्स होते हैं उसी तरह इसमें आपको साउंड सुनाई देगी। अब इसमें ड्यूरेशन हमें सेट करनी है, जैसे अभी 1 मिनट की ड्यूरेशन है। देखिए ये साउंड और ड्यूरेशन ये दोनों एक दूसरे के लिए है, यानी कि साउंड में आप ड्यूरेशन सेट कर सकते हैं यहाँ से। इसे कम करना चाहें कम कर सकते हैं, ज्यादा करना चाहें ज्यादा कर सकते हैं। देखिए फिर से मैं इसे प्रीव्यू दिखाती हूँ और उसके बाद ड्यूरेशन सेट करूंगी ताकि आपको समझ में आए। प्रीव्यू दिखाया, ये 1 सेकंड की थी। अब देखिए ये 2 सेकंड की ड्यूरेशन में प्रीव्यू कुछ इस तरह का दिखेगा। तो इस तरह आप इसमें ड्यूरेशन भी सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे ऑन माउस क्लिक। ऑन माउस क्लिक यानी कि जब हम लोग स्लाइड शो करते हैं तो उसे ऑन माउस क्लिक रखना है कि डायरेक्टली वो ड्यूरेशन के बाद चलती रहेगी। ये सेटिंग होती है। तो आपको जैसे सेट करना हो कर सकते हैं। अगर ऑन माउस क्लिक रखना चाहें तो ऑन माउस क्लिक रखें, और अगर आप उसे ऑटोमेटिक रखना चाहें यानी कि ऑटोमेटिक वो चलती रहे तो वो भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं अपने स्लाइड में, यानी स्लाइड में हमें 2 मिनट के बाद दूसरी स्लाइड चाहिए। अभी मान लीजिए सेकंड वाली स्लाइड है, 2 मिनट के बाद या फिर 2 सेकंड के बाद हमें दूसरी स्लाइड दिखानी है, तो यहाँ से टाइमिंग सेट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि ये ऑटोमेटिक रहे तो भी सेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से हम टाइमिंग सेट करेंगे, आफ्टर है। ये आप पिछले वीडियो में भी सीख चुके हैं लेकिन फिर से इसे रिपीट कर दे रही हूँ क्योंकि हम लोग ट्रांजिशन के बारे में सीख रहे हैं और ट्रांजिशंस में ये सभी ऑप्शंस है, इसलिए वंस अगेन इस टाइमिंग के ऑप्शन को सिखा रही हूँ मैं। आफ्टर और अप्लाई टू ऑल को मानिए इसे 2 सेकंड कर दिया। अभी ये सिर्फ एक स्लाइड में अप्लाई हुई है। अब चाहते हैं कि इसे सभी में अप्लाई करें तो अप्लाई टू ऑल कर दे। अब चाहते हैं कि सभी में अप्लाई नहीं करें, सभी स्लाइड में अलग अलग टाइमिंग दे, तो उसे भी कर सकते हैं। जो स्लाइड में जो टाइमिंग सेट करनी है वो कर सकते हैं। जैसे एक स्लाइड में भी हमने सेट किया, अभी ये हम दूसरी स्लाइड में कर रहे हैं। तीसरी स्लाइड में आप अपने मुताबिक सेट करें, लेकिन तीसरी स्लाइड में पहले हम लोग कोई ट्रांजिशन सेट कर लेते हैं। उसके बाद ये हमने एक ट्रांजिशन सेट की। अब यहाँ से हम इसकी टाइमिंग भी सेट कर दे रहे हैं। चौथी स्लाइड में भी हम एक ट्रांजिशन सेट कर रहे हैं और इसमें भी हम टाइमिंग सेट कर दे रहे हैं। तो इस तरह हमारी टाइमिंग सेट हो गई और ट्रांजिशन भी अप्लाई हो गई। अब इसे स्लाइड शो करेंगे। स्लाइड शो क्या होता है, इसे किस तरह अप्लाई किया जाता है और इसमें और भी कई तरह की सेटिंग्स और शॉर्टकट्स किस तरह होते हैं, ये सभी आप पिछले वीडियो में सीख चुके हैं। अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया है, आप वहां से इसे देखकर सीख सकते हैं। अब हम इसे स्लाइड शो करेंगे। अभी जिसमें हमने साउंड इफेक्ट डाला है वो साउंड इफेक्ट इसमें आपको समझ में आएगी। जो ड्यूरेशन हमने डाली थी वो ड्यूरेशन भी समझ में आएगी, प्लस ये ऑटोमेटिक चल रही है। ये मैं माउस क्लिक नहीं कर रही हूँ, ये जो टाइम हमने सेट किया था उसी के मुताबिक चलते चली जा रही है। अब ये एंड ऑफ स्लाइड है, एंड ऑफ स्लाइड से निकलने के लिए वन सेकेंड क्लिक कर देंगे, ये हम बाहर आ गए। अब मानिए कि आप चाहते हैं कि जो हमने साउंड इसमें अप्लाई किया है वो सभी में अप्लाई हो जाए, यानी कि जिस स्लाइड में हमने अप्लाई किया है साउंड उसके बाद की जितनी भी स्लाइड्स आए वो 2 भी हो सकते हैं और 20 भी हो सकते हैं। तो ये सभी में एक ही साउंड रिपीट होता रहे, इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए पहले तो हम सिलेक्ट करेंगे जिस स्लाइड में साउंड को अप्लाई किया है। अगर मानिए कि इस स्लाइड से नहीं, मुझे किसी और स्लाइड से चाहिए, तो उस स्लाइड में हम लोग जाएंगे और उसमें साउंड इफेक्ट डालेंगे, उसके बाद उसमें सेटिंग करेंगे। अभी हमने इसमें कैमरा डाला था, चलिए ये कैमरा आ गया, कैमरा ही रहने देते हैं। लूप अंटिल नेक्स्ट साउंड, इस पे हम लोग अगर क्लिक करते हैं तो ये
चलती चली जाएगी, यानी कि जितनी भी स्लाइड्स आते जाएंगे सभी में ये साउंड आपको मिलती रहेगी। अगर इसे हम लोग चेक कर देते हैं, जैसे अभी देखिए ये अनचेक है, यहाँ पे आपको टिक नहीं दिख रहा होगा। अभी जैसे ही इसे चेक कर देंगे, अब 1 सेकेंड फिर से जाके दिखते हैं, देखिए यहाँ पे आपको चेक दिखेगी अभी। ठीक है, अगर आपको इसे रखना है तो इसे चेक रहने दें, नहीं रखना है तो अनचेक कर दें। अभी हमें रखना है क्योंकि हमें इसे देखना है कि ये कैसे काम करती है। चलिए फिर से हम स्लाइड शो कर रहे हैं। स्लाइड शो करने के लिए ये देखें, अब ये सेकंड वाले स्लाइड से लेकर लास्ट वाले स्लाइड तक चलती रहेगी, क्योंकि इसे हमने लूपिंग कर दी है। ये जब तक स्लाइड्स खत्म नहीं होंगे तब तक चलते ही चले जाएंगे। एंड ऑफ स्लाइड आ गया तब भी ये काम कर ही रहा है। तो इस तरह से आप इसमें लूप भी कर सकते हैं, हटाना चाहे तो इसे अनचेक कर सकते हैं। लेकिन एक चीज हमेशा ध्यान दें, जिस स्लाइड में आपने साउंड इफेक्ट डाला है उसी स्लाइड में आपको अनचेक करना है, दूसरे स्लाइड में ये चीज आपको नहीं। जैसे देखिए लास्ट वाले स्लाइड में है, लास्ट वाले स्लाइड में आपको कोई इफेक्ट नहीं दिख रहा है। अगर हम लोग सेकंड वाले स्लाइड को सिलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे हमारा साउंड इफेक्ट दिख रहा है। यहाँ पे हम लोग इसे अनटिल लूप को अनचेक कर देंगे, ये हट जाएगी। वंस अगेन आपको दिखा दे रही हूँ, ये हट गई। अगर इसे बाहर निकलना है डायरेक्टली कीबोर्ड से ESC एस्केप बटन पे क्लिक करेंगे, ये हट जाएगी। अब आप सीखेंगे ट्रांजिशन को स्टॉप या रिमूव करना, यानी अगर आपको स्लाइड में ट्रांजिशन नहीं चाहिए तो उसे किस तरह स्टॉप कर सकते हैं। इसके लिए मेनू बार से ट्रांजिशन टैब पे क्लिक करेंगे और ट्रांजिशन टू द स्लाइड के सेक्शन में देखेंगे हम इस ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ ऊपर में नन का ऑप्शन है। अगर हम इसे नन कर देते हैं तो यहाँ पे हमारी ट्रांजिशन हट जाएगी, यानी कि स्लाइड में सारी ट्रांजिशन हट जाएगी जो हमने अभी इसमें अप्लाई की थी। तो फ्रेंड्स, इस तरह आज आपने सीखा कि पावर पॉइंट में ट्रांजिशन को किस तरह अप्लाई करते हैं और उसे किस तरह नन करते हैं। इसके साथ ही साथ उसके इफेक्ट को किस तरह चेंज किया जाता है, ट्रांजिशन में साउंड किस तरह देते हैं, उसमें टाइम को किस तरह सेट करके उसे ऑटोमेटिकली स्लाइड शो कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो के जरिए आपको ट्रांजिशन के बारे में सभी जानकारी मिल गई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको दूंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।